এফআইআর করেছে, ডিফামেশন করছে, চার পাঁচজন নামে এফআইআর হয়ে গেছে। জনতা আমাকে দায়িত্ব দিয়েছে, জনতার জন্য পাবলিকেশনের ন্যায় হয় সেটার জন্য আমি সুদৃঢ়ভাবে দাঁড়িয়ে আছি। আমি ত্রিপুরাতে কাউকে ভ্রষ্টাচার করতে যাব না, সে আমার সাথী বন্ধু। যারা ভ্রষ্টাচার করতে চাইছে, যারা করাপশন করতে চাইছে, এরা বারবার এভাবে আমার সঙ্গে কনফারেন্সে করছে। এই ইলেকশনে আপনি লাগাতার দেখেছেন যে ইলেকশনের সময় ইলেকশনে না লেগে কনস্পিরেন্সি ক্রমাগত করেছে। এদের কনস্পিরেন্সি বাইরে এদের কোনো জায়গা নেই, এবং আজকে প্রমাণিত করেছে যে কত নিচে পর্যন্ত যেতে পারে একটা ব্যক্তিত্ব। এগুলো ব্যক্তিত্ব বলে না, অমানসিক মানসিকতা। তাদেরকে মানুষ চিহ্নিত করবে। আমি মানুষ ত্রিপুরার মানুষের কাছে দায়িত্ব দেবো, কারণ 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর দায়িত্ব আমার কাছে। তাদের সঙ্গে অন্য হবে, মাদের সঙ্গে আমি মোকাবেলা করব। কিন্তু আমার সঙ্গে যারা অন্যায় করেছে, যারা এইভাবে আমার পরিবারকে বদনাম করার জন্য পুরো দুনিয়াতে চেষ্টা করেছে, ও এইভাবে একটি ফলস ডকুমেন্টস বানিয়ে তৈরি করে করে কত বড় প্ল্যান করে করা হয়েছে, এই সবগুলো আমি বিপ্লবতে এখানে আপনাদের সামনে সব বের করে ছেড়ে দেবো। ইনভেস্টিগেশন চলছে, কে পেছনে রয়েছে সব কিছু জনতার সামনে, জনতা বিচার করবে এদের। আর বাকি আইনগতভাবে যা হবে সেটা কোর্টে হবে, আদালতে হবে। আর বাকি দায়িত্ব আমি জনতাকে দেবো। জনতা এদেরকে চেনে, বোঝে, এদেরকে 25 বছর দেখেছে, তার আগেও দেখেছে। আর শুধু নেই, 25 বছর কমিউনিস্ট সরকার এখানে কেন রয়েছে সেটাও জনতা দেখেছে কী কারণে রয়েছে। তো সে কারণে স্পষ্ট হয়ে যাচ্ছে, বেশি দিন নয়, কিছুটা সময় দিন, ইনভেস্টিগেশন করতে দিন। সমস্ত কিছু কেস মামলা হয়েছে, আপনি আর জনতার সামনে চলে আসবে। আর বাকি আমি আপনাদের মাধ্যমে জনতাকে দায়িত্ব দেব, যে আপনাদের দেখার দায়িত্ব আমার কাছে আছে, কিন্তু আমাকে দেখার দায়িত্ব আছে। এইতে বহুত সারে কনফারেন্স হুয়া হ্যায়, ইস বিষয় মে আপকো কিয়া কহনা হ্যায়? ইস বিষয় মে এসে তো মানে আপ লোগো কে মাধ্যম সে, এক জার্নালিস্ট কে মাধ্যম সে আপনা বিচার রাখা হি হ্যায়, আর মুঝসে জ্যাদা তো মুঝে আপ সব লোগো সে পুছনা হ্যায়, ত্রিপুরা কি জনতা সে পুছনা হ্যায়, জিনহোনে ইতনে স্নেহ ইতনে প্যার সে হমে ইয়াহাঁ আব তক ভেজা হ্যায়, কি ও এক মহিলা আর উসকে পরিবার কে প্রতি কিয়া বিচার করনা চাহতে হ্যায়। ক্যুঁকি ইয়ে সিরফ এক সিএম मैटर नहीं है, ये स्टेट की प्रेस्टिज का मामला है, एक औरत की इज्जत का मामला है। आप कभी भी, और इस स्टेट में जिस तरह से बार बार महिलाओं को टारगेट किया जा रहा है, रिस्पेक्टेड महिलाएं, देखिए माननीय मंत्री हमारी शांतना चकमा जी को कुछ दिन पहले कितना कुछ सहना पड़ा, एक अनमैरिड वुमेन, यंग लीडर, और उसको उसका पूरा करियर बाकी है, और उसको इतनी छोटी सी चीज़ के लिए इतना ह्यूमिलेट किया, आज मुझे किया गया है, मेरी पर्सनल लाइफ को टारगेट किया जा रहा है, मेरे जिसका असर सिर्फ जब हम परिवार में होते हैं, जैसे परिवार मेरा है, मैं जैसे बहू हूँ, बेटी हूँ, बीवी हूँ, माँ हूँ, उसी तरह आप सबके भी घरों में हैं, तो कितना बच्चों पे, फैमिली पे बुरा असर आता है। मेरी तबीयत ठीक नहीं है, अभी भी ठीक नहीं है, ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, लेकिन सबकी होती है, सबके परिवार में हर कोई अपने मायके जाती है महिला, तो क्या 15 दिन के लिए कोई अपने मायके चला जाएगा, तो इसका मतलब कि वो महिला डाइवोर्स दे देगी क्या पति को, ये कहाँ लिखा है? आपको क्या लगता है? सवाल है, पहला ये कि आपको लगता है कि ये बेसिकली पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी है, और सेकंड ये चीज़ है कि आप त्रिपुरा की बेटी है, ठीक है, तो जो जो मेंटल ट्रॉमा आपने सहा तीन दिन, तो आप क्या माफ कर पाएंगे? जी, जहाँ तक पॉलिटिकली कॉन्स्पिरेसी का मामला है, तो मैं तो यही मानती हूँ कि जो भी ऑपोजिट है, जो भी ऑपोजिशन, जो विचारधारा के विपरीत सोचते हैं, इस तरह में हम सब मिलके त्रिपुरा को मॉडल स्टेट बनाने के लिए काम कर रहे हैं। आप लोग जानते हैं कि विप्लव जी एक बहुत ही ऑनेस्ट सरकार चला रहे हैं, और जब आप ऑनेस्ट सरकार एक सच्चाई के पथ पे चलते हैं, तो आपके आगे कांटे ही कांटे होते हैं, आप नॉर्मल रास्ते को लेकर नहीं चल सकते। तो ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आपके लिए ऐसी चीज़ें क्रिएट करते हैं कि आपको प्रॉब्लम हो। हम जानते हैं अगर ये आज विप्लव जी के आगे इस तरह की समस्या, उन्हें मानसिक तनाव नहीं दे पाएंगे, तो वो काम नहीं कर पाएंगे ना, खुल के काम, जो उनकी विचारधारा है, जो हम जिस दिशा में काम करना चाहते हैं। तो ये पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेसी तो है ही। आप देखिए, इलेक्शन तक वेट किया, मैं तो इतने दिन से गई हुई हूँ, लेकिन इलेक्शन जैसे त्रिपुरा का ओवर हुआ, उन्होंने बंगाल में कैंपेनिंग शुरू किया, दिख रहा है कि बंगाल का माहौल भी त्रिपुरा जैसा बन रहा है, वो वहाँ भी उनको लोकप्रियता मिल रही है। ऐसे ही समय में ऐसी चीज़, इतना छोटा चीज़ को सामने ला के उनकी इमेज को ख़राब करने की कोशिश की ना।
देखिए ये शायद आपने पहली बार नोटिस किया है, लेकिन मैं जब भी ट्रेवल करती हूँ एयरपोर्ट वाली अथॉरिटीज को पता है तो मैं अपनी ट्रेडिशनल ड्रेस में, इंटरनेशनली भी मैं अगर कभी कहीं अब जाती हूँ तो मैं अपनी ट्रेडिशनल ड्रेस में जाती हूँ, क्योंकि मेरा गर्व है, ये त्रिपुरा एक गर्व है मेरे लिए, जहाँ से इतना प्यार इतना स्नेह मिला है मुझे, तो उसके कल्चर को अगर मैं नहीं लेकर जाऊँगी आगे तो और कौन लेकर जाएगा। मैं मुझे बताना है, लोग जब मुझसे पूछते हैं आपने ये ड्रेस पहना बहुत अच्छा लग रहा है, कहा यकीन मानिए मैं पीछे बॉम्बे गई थी, वहाँ लेडीज ने मुझसे डिमांड किया कि हमें ऐसा ड्रेस चाहिए, मैंने कहा मैं जरूर भेजूंगी, ये मेरी त्रिपुरा की शान है। मैडम का 100 किलोमीटर क्या है आपको क्या लग रहा है? सोर्स ऑफ रूमर कुछ नहीं है, फेक एविडेंस है।